यार चिकन चिकन बनाने के लिए मेरा दिल कर रहा था कि आज थोड़ा सिंपल तरीके से चिकन बनाया जाए। तो मैंने जो है वो चिकन को फ्राई होने के लिए कढ़ाई में डाल दिया। हमारा थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। ये हमारा प्याज और चिकन जो है ये फ्राई हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा बारीक प्याज डालेंगे। प्याज को जो है ना वो चॉप कर लेना ताकि ग्रेवी जो है वो अच्छी बन जाए। प्याज ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक, सुर्ख मिर्च, हल्दी, लहसुन पाउडर और अदरक पाउडर। मसाले ऐड करने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड करके हम चिकन को अच्छी तरह पका लेंगे। जी तो ये देखिए हमारा चिकन का सालन जो है पक्का तैयार हो चुका है। ये इसकी फाइनल लुक है।